हे गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। तो यार दिल्ली में ना 5-6 दिन से इतनी गर्मी पड़ रही है, क्या बताऊं। बाइक निकालने का ना टाइम ही नहीं मिलता। बाइक निकालने को सोचो लेकिन गर्मी इतनी होती है कि मन ही नहीं करता राइड करने का। तो आज जो मौसम है काफ़ी अच्छा है क्योंकि कल काफ़ी बढ़िया बारिश हुई है। तो मैंने सोचा कि यार आज एमटी निकालते हैं अपनी और एक छोटी सी राइड करते हैं। तो आप लोग वीडियो एंजॉय करो। एक छोटी सी राइड करते हैं अपने दिल्ली में। इस बार तो गर्मी ने यार रिकॉर्ड ही तोड़ दिया। दिल्ली में मतलब इतनी गर्मी पड़ती है ना, कुछ मत पूछो। और कल रात में इतनी बढ़िया बारिश हुई है, 3-4 घंटे दबा कर बारिश हुई है, एकदम हैवी रेनफॉल जिसे कहते हैं। तो उससे जो मौसम है अब थोड़ा काफ़ी बढ़िया हो गया है। अंदर से ना एक क्रेविंग भी हो रही थी कि बाइक नहीं चलाई, बहुत दिनों से बाइक चलाते हैं। तो बाकी मैं भाई बाइक चलाने पर फोकस करता हूँ क्योंकि आई वांट टू लिव द मोमेंट। बाकी आप लोग एंजॉय करो। मज़ा आ गया यार। अब देखो ये छोटा सा पैच एंजॉय करने की वजह से हमें कीमत चुकानी पड़ेगी इस ट्रैफिक से। यार ये तो रेड लाइट का है लेकिन यहाँ पे कभी कभार ना इतना लंबा ट्रैफिक लग जाता है इस टाइम। लेकिन आज मुझे लगता है कि हम बच चुके हैं। बाकी आप लोग बताओ यार कि बाइक में एग्जॉस्ट लगवाना चाहिए या नहीं। मुझे पर्सनली ना यार उतने लाउड एग्जॉस्ट पसंद नहीं है जो मतलब कान में चुभते हैं, क्योंकि सिंगल सिलेंडर बाइक है यार। सिंगल सिलेंडर बाइक में आई नो कि मतलब एग्जॉस्ट से उतना मज़ा नहीं आता। पैरेलल ट्विन हो तो जब भी थोड़ा मतलब एग्जॉस्ट ठीक लगता है, लेकिन सिंगल सिलेंडर में यार थोड़ा ऐसे ही रहता है। बाकी आप लोग बताना कि क्या वर्थ इट है या नहीं। अगर मैं लगवाऊंगा भी तो मतलब उतना लाउड एग्जॉस्ट नहीं लगवाऊंगा, हल्की फुल्की बेस होनी चाहिए जिससे ना एक मतलब सेटिस्फेक्शन भी आए और माइक्रोफोन में भी थोड़ी अच्छी आवाज़ आए। बाकी उतना लाउड नहीं यार, बूम बूम वाला वो छपरी वाला नहीं एकदम। बाकी दूसरे माइंड में ये आ रहा है कि यार अभी पहले इसकी 5th सर्विस होने देते हैं या एटलीस्ट 4th सर्विस तो होने ही देते हैं, उसके बाद एग्जॉस्ट चेंज कराते हैं। बाकी अगर आप लोगों का कोई रिकमेंडेशन हो तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि एमटी में कौन सा एग्जॉस्ट ज़्यादा बेटर रहेगा। जहाँ तक मैंने साउंड सुनी है मुझे R9 की अभी तक अच्छी लगी है और उसके बाद R1M की एक्रापोविक। तो इन दोनों में से अभी तक तो मेरा प्लान यही है, इन दोनों में से एक फ़ाइनल करेंगे। लेकिन अगर कोई और भी हो आपके दिमाग में सजेशन तो मुझे बताना। बाकी यार मुझे तो इसका स्टॉक एग्जॉस्ट का साउंड भी बड़ा सूदिंग लगता है।
यार इसमें रेटलिंग की आवाज़ आ रही है मोबाइल होल्डर में ना, इसको भी चेंज कराना पड़ेगा। अजीब सी रेटलिंग साउंड कर रहा है ये, माइक्रोफोन में आ जाती है आवाज़ भी।